हेलो फ्रेंड्स, आज हम वीजिंग के बारे में बात करेंगे। वीजिंग एक प्रकार का रेस्पिरेटरी सिम्टम है जिसमें विस्लिंग जैसी साउंड सुनाई देती है जब स्टेथोस्कोप हम चेस्ट पे लगाते हैं। वीजिंग जो है एक्सपिरेटरी फेस में भी दिखाई दे सकता है और इंस्पिरेटरी फेस में भी दिखाई दे सकता है। आस्थमा के पेशेंट्स जो ट्रीटमेंट इनएफिकेसी की वजह से जो है उनके अंदर वीजिंग की साउंड दिखाई देती है। वीजिंग से हमें ये पता चलता है कि कहाँ पे कौन सी पाइप है एयरवे की जहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन है। तो वीजिंग से हमको वो एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन पता चलती है। और अस्थमा के पेशेंट्स में जो पीईएफ पैरामीटर होता है, पीक एक्सपिरेटरी फ्लो रेट, वो 50% से कम होता है, तो उसमें भी जो है वीजिंग सुनाई देती है। थैंक यू फॉर प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब।